Hey guys, welcome back again in another video of Gaming X। तो यार आज की इस वीडियो में मैं एक अनबॉक्सिंग करूँगा और वो दराज की ये अनबॉक्सिंग है। तो आज मैं MI का बैंड अनबॉक्स करूँगा। मैं आपको खोल के दिखा देता हूँ। ये है MI का बैंड जो आज मैं अनबॉक्स करूँगा। तो इस वीडियो को पूरी देखिएगा क्योंकि ये मेरी पहली वॉच अनबॉक्सिंग है या बैंड, कुछ भी आप कह सकते हैं। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं बिना टाइम का भाई। भैया हम लोग आ गए हैं और हमारा ये M4 बैंड जो है अब हम इसकी अनबॉक्सिंग करेंगे। ये पीछे चाइनीज़ लैंग्वेज लिखी हुई है तो इसका जो कुछ नहीं, ये भी चाइनीज़ है और ये भी चाइनीज़ लैंग्वेज लिखी है। तो सबसे पहले हम इसको ओपन करके देखते हैं कि इसमें क्या होता है, मतलब क्या निकलता है। तो ओपन किया है तो एक ये डाटा केबल निकली है, मतलब ये कोई चार्जर है इसका। इसके बारे में अभी बाद में देखेंगे। ये हमारी जो असल चीज़ है वो वॉच, और ये हमारा है पेपर वर्क जिस पे चाइनीज़ लैंग्वेज और क्या कहते हैं इंग्लिश लैंग्वेज दोनों लिखी है। चाइनीज़ है और यहाँ आए तो फिर इंग्लिश लैंग्वेज लिखी हुई है। बिफोर यूज़ प्लीज़ मेक श्योर दैट इलेक्ट्रिसिटी, ये कुछ तो इसके लिए जो है वो हमें लीफन हेल्थ ऐप ये लिखा हुआ, इस ऐप को डाउनलोड करना पड़ेगा या फिर आप इसके QR कोड को स्कैन करें और सर्च कर लें प्ले स्टोर पे। और इसके बाइंड ऐप का ही मैं आपको बता दूंगा कि लीफन हेल्थ से बाइंड कैसे करेंगे। तो ये हमारी आ गई है वॉच जो कि बहुत ही अच्छी लग रही है। 60% अभी इसकी बैटरी है। ये इसका क्या कहते हैं फुट स्टेप्स को वो करता है। ये लोकेशन है, ये कैलोरीज बर्न कितनी हो रही हैं उसका बताता है। ये ब्लड प्रेशर, ये थर्मामीटर कुछ टाइप है, ये भी कुछ ऐसा ही है। फाइंड फोन, ये ऑप्शन जो है वो MI के बैंड 4 जो प्रो वाला है उसमें नहीं है और M3 बैंड में भी शायद नहीं है। ये सिर्फ M4 बैंड में आपको मिलेगा ये वाला ऑप्शन। और क्या कहते हैं मैसेजेस का ऑप्शन मिलेगा आपको, और क्या कहते हैं अबाउट का ऑप्शन है। तो ये वर्जन जो है वो 1.1 है। इसका M1 वर्जन SM वर्जन है 1.6। तो ये बहुत जल्दी बंद हो जाता है। और फिर ये ऑफ का ऑप्शन, तो उसको चलाना कैसे है। ये 60% बैटरी 5:25 में टाइम अपनी उस सेट कर लिया था। इस पे ये ऑप्शन है तो इसको अब छोड़ के अब हम लीफन हेल्थ ऐप के बारे में, अगर आप इस पर टैप करे रखेंगे तो ये ऑफ हो जाएगी और ये बाय लिखा हुआ आएगा। तो फिर दोबारा ऑन करना है तो इस पर आपको टैप करे रखना है तो ये हेलो करके दोबारा ऑन हो जाएगी। तो ये 40% बैटरी रह गई है अभी कि मैं इसको बहुत देर से चला रहा हूँ। तो अब मैं आपको बताता हूँ कि आप लीफन हेल्थ ऐप कैसे यूज़ कर सकते हैं। तो लीफन हेल्थ ऐप मैंने डाउनलोड कर ली थी अपने पास। मैं लीफन हेल्थ ऐप, ऐसा कुछ इंटरफेस आएगा इसका। ये है कुछ टुडे टाइम, यहाँ इसके 3 डॉट पे क्लिक करना है। डिवाइस नेम कनेक्शन, इसके लिए आपको ब्लूटूथ को ऑन करना पड़ेगा। मैं ब्लूटूथ ऑन कर लेता हूँ। ब्लूटूथ मेरा ऑन हो गया है और ये मेरी ऐप जो है वो आ गई है। तो मैं इसको क्लिक करता हूँ। डिस्कनेक्ट नहीं बल्कि ये कनेक्टेड लिखा हुआ यहाँ आ रहा है और ये डिवाइस मेरी कनेक्ट हो गई है इससे। तो जब ये हमारी डिवाइस इस MI के बैंड से कनेक्ट हो जाएगी, यहाँ आप देख रहे हैं 5:26 और यहाँ भी 5:26 लिखा है। तो हमारा जो है टाइम, डेट, ये सारी चीज़ें जो हैं वो ट्रांसफ़र हो जाएंगी इसमें। तो यहाँ अगर हम 3 डॉट पे क्लिक करेंगे तो शेक फॉर सेल्फी का एक ऑप्शन है, आप इसको शेक करेंगे तो ये सेल्फी लेगा। मैसेज रिमाइंडर है इसमें, ये बैंड फंक्शन हो गया है। आपको मैसेज रिमाइंडर दिखाता हूँ। ये मैसेज रिमाइंडर है, इसमें क्यू मैसेज रिमाइंडर, WeChat मैसेज रिमाइंडर, कॉल रिमाइंडर, SMS रिमाइंडर, बहुत रिमाइंडर हैं यहाँ। आप जो चाहे वो कर सकते हैं। यहाँ ये आपके स्टेप्स बताना शुरू कर देगा। अब ये रेडी हो गई आपकी डिवाइस। अगर आप इसको कनेक्ट आपने कर दी है, डिस्कनेक्ट करने के लिए आपको उसको दोबारा इसमें जाना है। लीफन का फर्स्ट ऑप्शन कनेक्टेड पे क्लिक करना है। तो फिर यहाँ ये ऑप्शन आएगा, ये कन्फर्म टू डिस्कनेक्ट फ्रॉम स्मार्ट डिवाइस।
इस पर आपको ओके करेंगे तो ये आपकी डिवाइस डिस्कनेक्ट हो जाएगी। तो अब मैं आपको एक बहुत ही अच्छा इसका डिवाइस जब ये कनेक्ट हो जाएगी तो मैं आपको दिखाता हूँ। ये कनेक्ट हो जाएगी तो इसमें ब्लूटूथ का एक ऑप्शन आएगा, मैं आपको दिखाता हूँ। ये जो है ब्लूटूथ का ऊपर ऑप्शन आपको छोटा सा दिख रहा होगा, ये ब्लूटूथ का ऑप्शन आ जाएगा जब ये हो जाएगी कनेक्ट। तो आपको मैं अब वो क्या कहते हैं फ़ोन रिमाइंडर का बताता हूँ, फाइंड फ़ोन का, सॉरी चला गया। अच्छा, इसमें मैं अपने को एक ये चीज़ बता दूँ कि बीपी में ये पीछे सेंसर ग्रीन कलर का लगा हुआ है, तो इससे जो है ये ब्लड प्रेशर मेजर करेगा। फाइंड फ़ोन के ऑप्शन पर आपको क्लिक करे रखना है, तो ये जो है वो बजना शुरू हो जाएगा। फाइंड अलर्ट, फाइंड फ़ोन का ये ऑप्शन आ गया। जो डिवाइस इससे कनेक्ट होगी ब्लूटूथ से, ये उसका बताएगा। आप एंड कर दें तो फिर ये हट जाएगा। तो ये कुछ है आपकी लिफन हेल्थ ऐप से कनेक्ट होगा। तो लिफन हेल्थ ऐप का मैं आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, आप उसको वहाँ से डाउनलोड कर लेगा। और इस ऐप इस डिवाइस की भी मैं आपको लिंक दे दूंगा कि आपको कहाँ से परचेज़ करनी है। मैंने daraz.pk से की है, तो आप वहाँ से जाके इसको परचेज़ कर सकते हैं। तो भैया वीडियो कैसी लगी? अगर अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक करें और क्या कहते हैं सब्सक्राइब ज़्यादा से ज़्यादा करें। जस्ट 6 सब्सक्राइबर्स नीडेड है मुझे, और मेरे 100 सब्सक्राइबर्स क्रॉस हो जाएंगे। तो प्लीज़ जल्दी से सब्सक्राइब कर दिया करें और लाइक भी कर दिया करें वीडियो। और अगर ये वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को भी लाइक कर देगा। मिलता हूँ अगली वीडियो में, जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, बाय। Perfect. Push deep, shallow fly, ice out like a hockey puck. Rest power, West Cap, type of world. I've felt love, fear, hate, care, let you know, spell, crash and burn, live and learn.